हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं बनाने वाली हूँ स्लाइम। तो आप भी ये ट्राई करिएगा। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले हमको बोरोप्लस ले लेना है, नहीं तो आप बोरोलिन भी ले सकते हैं। तो फिर हमको गम ले लेना, फिर मिक्स करना है, थोड़ी देर के लिए मिक्स करना है। आप देख सकते हैं हमारा स्लाइम बन के रेडी है। बस 2 चीज़ों से ही मैंने स्लाइम बना लिया। ओके, बाय एंड थैंक यू।